कि ये है जलवों की बस्ती। क्या बात है, क्या बात है, सुभान अल्लाह। ये है जलवों की बस्ती, हर बशर मस्ताना है। क्या बात है, सुभान अल्लाह। ये है जलवों की बस्ती, ये है जलवों की बस्ती, ये है जलवों की बस्ती, हर बशर मस्ताना है। ये है जलवों की बस्ती, हर बशर मस्ताना है। ये है जलवों की बस्ती, हर ये है जलवों की बस्ती, हर बशर ये है जलवों की बस्ती, हर बशर मस्ताना है कि हो जाता है दीवाना। बेशक बेशक, वाह क्या बात है, वाह। के हो जाता है दीवाना, के हो जाता है दीवाना, के हो जाता है दीवाना, दीवाना दीवाना दीवाना, के हो जाता है दीवाना, दीवाना दीवाना दीवाना, के हो जाता है दीवाना अगर फरजाना आता है। सुभान अल्लाह। है दीवाना के हो जाता है दीवाना अगर फरजाना आता है के हो जाता है दीवाना, दीवाना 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 दीवाना, के हो जाता है दीवाना अगर फरजाना आता है के हो जाता है दीवाना। अब इसके बाद एक ऐसा शेर है, इस बारगाह में अगर आप मचलेंगे नहीं तो फिर कहाँ मचलेंगे। शेर में पढ़ने जा रहा हूँ। हजरत मौलाना गुलाम मुस्तफा वारसी जो हमारे बहुत अच्छे दोस्तों में से हैं, इनके हवाले से वो शेर पढ़ने जा रहा हूँ। मतीन भाई मुलाहिजा करें कि हो जाता है दीवाना अगर फरजाना आता है, कि हो जाता है दीवाना। है मौसम जलवावारी का, क्या बात है, है क्या बात है, मौसम हक। जलवावारी का, न तू कम है न मैं कम हूँ। क्या बात है, क्या बात है, है मौसम जलवावारी का, है मौसम जलवावारी का, न तू कम है न मैं कम हूँ। है मौसम जलवावारी का, है मौसम जलवावारी का। मुझको आता है नहाना, मुझको आता है नहाना, मुझको आता है तुझे बरसाना आता है। नारे तकबीर, नारे रिसालत, नारे तकबीर, वाह सुभान अल्लाह। नहाना मुझको आता है, नहाना मुझको आता है तुझे बरसाना आता है, नहाना
फरसाना आता है कि हो जाता है दीवाना, अगर फरसाना आता है कि हो जाता है दीवाना, कि हो जाता है दीवाना, कि हो जाता है दीवाना, अगर फरसाना आता है कि हो जाता है दीवाना, दीवाना दीवाना, कि हो जाता है दीवाना, अगर फरसाना आता है कि हो जाता है दीवाना, दीवाना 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 दीवाना, कि हो जाता है दीवाना, दीवाना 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 मस्ताना, कि हो जाता है दीवाना, अगर वज़्दाना आता है कि हो जाता है दीवाना। और आखिरी शेर मोहब्बतों के साथ में तो और पढ़ता, मगर तबीयत बहुत अच्छी नहीं है, वरना और भी पढ़ता, मगर माजरत के साथ 1 घंटा 1.5 घंटा तो हम आसानी से पढ़ते हैं, मगर इस वक्त आधा घंटा में इक्तिफा हमें करना पड़ेगा। और अगर तबीयत ने साथ दिया तो एक और कलाम मैं जरूर पेश करूंगा, मगर एक और अच्छा पहुंचाता हूं। कह दे सुभान अल्लाह, आप दीवाने हैं, कह दे सुभान अल्लाह, दरबारे नबी पे सर रख कर फिर सर को वहां से उठाना क्या, मस्ताने नहीं सोचा करते कि हमको कहेगा ज़माना, मस्ताने नहीं सोचा करते कि हमको कहेगा ज़माना क्या। तो आप मस्ताने हैं, आप बोल दें एक बार हाथ उठाकर या रसूल अल्लाह, कि हो जाता है दीवाना, अगर फरसाना आता है कि हो जाता है दीवाना। शेर देखे हज़रात तरफ जाएंगे। है महफिल में कशों, ये महफिल में कशों की है, यहाँ रिंदी सब कुछ है, ये महफिल में कशों की है, यहाँ रिंदी सब कुछ है, ये महफिल में कशों की है, ये महफिल में कशों की है, ये महफिल में कशों की है, यहाँ रिंदी सब कुछ है, वही है पीर आँखों से, वही है पीर आँखों से, वही है पीर आँखों से, आँखों से आँखों से आँखों से, वही है पीर आँखों से, जिसे छलकाना आता है वही सुभान अल्लाह। वही है पीर आँखों से, जिसे छलकाना आता है, वही है पीर आँखों से, जिसे छलकाना आता है, वही है पीर आँखों से, वही है पीर आँखों से। वही है पीर आँखों से, जिसे
छलकाना आता है कि हो जाता है दीवाना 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 मस्ताना कि हो जाता है दीवाना। अगर फरजाना आता है कि हो जाता है दीवाना, हो जाता है अजी हो जाता है कि हो जाता है दीवाना। अगर फरजाना आता है कि हो जाता है दीवाना, कि हो जा